ਪਾਣੀ ਪੀਣਾ ਕਵੇ ਪਾਣੀ ਹਾਂਜੀ ਚਲੀ ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਪਾਣੀ ਪਿਆਈ ਜਾਓ ਤੇ ਕੁਆਲੀ ਕਰਵਾਈ ਜਾਓ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਬਾਤ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆਈ ਵੀ ਪਾਣੀ ਪਿਆਈ ਜਾਓ ਤੇ ਕੁਆਲੀ ਕਰਵਾਈ ਜਾਓ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਮੈਂ ਨਾ ਐਸੇ ਹੀ ਮੋਬਾਇਲ ਲਟਕਾ ਸ਼ਿਕਰਦ ਥਾ ਮੇਰਾ ਉਹ ਬੋਲਣ ਲੱਗਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਜੀ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਪੈ ਆਉਣਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਆ ਜਾਊਂਗਾ ਚਲਾ ਗਿਆ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੇਟੇ ਮੈਨੂੰ ਥਕਾਵਟ ਬਹੁਤ ਹੈ ਮੈਨੇ ਤਾਂ ਆਰਾਮ ਕਰਨਾ ਕਹਿਤਾ ਪਾਪਾ ਜੀ ਆਪ ਬੈੱਡ ਪਰ ਆ ਜਾਓ ਬਿਸਤਰਾ ਡਾਲ ਦੀਆ ਔਰ ਠੰਡੀ ਕੇ ਦਿਨ ਤੇ ਬਿਸਤਰਾ ਬਹੁਤ ਠੰਡਾ ਮੈਨੇ 10-15 ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਗਰਮ ਕਰ ਲਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਪਾਪਾ ਜੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਤਾਓ ਕਹਿਤਾ ਦੇਖੋ ਨਾ ਹਮਾਰੇ ਦੋਸਤ ਔਰ 3-4 ਆ ਗਏ ਹੈ ਇਸ ਵਕਤ ਚਾਰਪਾਈ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗੀ ਆਪ ਛੋਟੀ ਪਾ ਆ ਜਾਓਗੇ ਅਤੇ ਇਸ ਪਰ ਹਮ 4-5 ਲੋਕ ਸੋ ਜਾਏਗੇ ਉਹ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਚਾਰਪਾਈ ਡਾਲਦੀ ਉਸ ਪਰ ਬਿਸਤਰਾ ਫਿਰ ਨਇਆ ਡਾਲਦੀ ਹੈ ਜਾਈ ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਠੰਡੀ ਸੀ ਫਿਰ ਗਰਮ ਕੀਆ ਮੈਨੇ 10-15 ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਉਹ ਵੀ ਗਰਮ ਕਰ ਲਈ ਫਿਰ ਆ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਪਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਤਾਓ ਕਹਿੰਦਾ ਆਪ ਹਮਾਰੇ ਗੁਰੂ ਹੋ ਉਸਤਾਦ ਲੋਕ ਤਾਂ ਛੋਟੀ ਪਾਏ ਇਹ ਚਾਰਪਾਈ ਬਹੁਤ ਬੁਰੀ ਲੱਗਦੀ ਬੜੀ ਬਣਾਓ ਬੜੀ ਮੈਂ ਬਿਸਤਰਾ ਔਰ ਡਾਲਦੀ ਆ ਉਹ ਬੜੀ ਔਰ ਬਿਸਤਰਾ ਡਾਲਦੀ ਉਹ ਵੀ ਠੰਡੀ ਥਿਰ ਜਾਂਦੀ ਜਦ ਮੈਂ ਤੀਸਰੇ ਬਿਸਤਰੇ ਪਰ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੇਟੇ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਸੁਣੋ ਮੁਝੇ ਸਲਾਤੇ ਹੋ ਕਿ ਬਿਸਤਰਾ ਹੀ ਗਰਮ ਕਰਵਾਤੇ ਯਾਦ ਆਈ ਵੀ ਪਾਣੀ ਪਿਆਈ ਜਾਂ ਕੁਆਲੀ ਕਰਵਾਈ ਜਾਂ ਚਾਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਿਲਾਈ ਮੈਨੇ ਗਾਣਾ ਸੁਣੀ ਜਾਓ ਸੁਣਾਈ ਜਾਓ ਤੇ ਚਾਹ ਨਾ ਪਿਆਇਓ ਮੁਝੇ ਬਾਤ ਇੱਕ ਯਾਦ ਆ ਗਈ ਵੋ ਨਾ ਮਰਾਸੀਓ ਕੀ ਸ਼ਾਦੀ ਥੀ ਮਰਾਸੀਓ ਕੀ ਸ਼ਾਦੀ ਥੀ ਤੋ ਬੱਕਰਾ ਬਣਾਇਆ ਕਰਤੇ ਤੇ ਵੋ ਜਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾ ਕਰ ਬਾਲਟੀ ਕੇ ਬੀਚ ਡਾਲ ਕਰ ਤੋ ਪੰਗਤ ਬੈਠ ਕਰ ਤੇ ਐਸੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਤੇ ਵੋ ਮਰਾਸੀ ਇੱਕ ਨੁੱਕਰ ਪਰ ਬੈਠਾ ਜਿਸ ਵਕਤ ਦੇਖੇ ਤੋ ਸੈਂਖੀ ਤੋਂ ਸਭ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਤਰੀ ਆ ਜਾਏ ਵੋ ਪੀਸ ਤੋਂ ਕੋਈ ਉਨਕਾ ਆਏ ਨਾ ਵੋ ਦੇਖ ਲੈ ਉਂਗਲੀ ਫੇਰ ਕੇ ਕੋਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤੋ ਪੀ ਲੇ ਦੋ ਦਫਾ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ ਦੇਖ ਲੈ ਕੋਈ ਪੀਸ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਜਬ ਤੀਸਰੀ ਦਫਾ ਆਇਆ ਨਾ ਉਹ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਤ ਸੁਣ ਉਰੇ ਆ ਉਸ ਵਰਤਾਨੇ ਵਾਲੇ ਕੋ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਇਧਰ ਇਹ ਦੇਖ ਇਹ ਕਾਟ ਮੁਝੇ ਵੀ ਦਿਆ ਹੈ ਸ਼ਾਦੀ ਕਾ ਅਰੇ ਭਾਈ ਅਗੇ ਯੇ ਦੇਖ ਕਾਰਡ ਮੁਝੇ ਵੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਾ ਦਿਆ ਹੈ ਇਸਮੇ ਦੇਖ ਤਰੀ ਲਿਖੀ ਹੈ ਮੈਂ ਇਸ ਲਈ ਸੋਚਦਾ ਕੁਆਲੀ ਕਰਵਾਈ ਤਾਂ ਚਾਹ ਵੀ ਲਿਖਾ ਹੈ ਕਿ ਚਾਹ ਵੀ ਪੀ ਲਓ ਪਹਿਲੇ ਚਾਹ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਮੇਰੀ ਬਹੁਤ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਪਾਪਾ ਹੀ ਫ੍ਰੀ 'ਚ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਾਈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਇੱਕ ਬਾਤ ਔਰ ਯਾਦ ਆ ਗਈ ਚਾਹ ਗਈ ਪਾਪਾ ਜੀ ਮੈਂ ਵੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਨਾ ਮੇਰੇ 300 ਸ਼ੋਅ ਹੋ ਗਏ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਜੱਫੀ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਉਹ ਨਾ ਕੈਸੇ ਯਾਦ ਆ ਗਈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਾ ਐਸੇ ਬੁਲਾ ਲਈਏ ਪਾਪਾ ਹਮਾਰੇ ਘਰ ਤੋਂ ਕਭੀ ਚਰਨ ਤੋਂ ਡਾਲੋ ਆਓ ਤਾਂ ਸਹੀ ਆਓ ਤਾਂ ਸਹੀ ਮੈਂ ਚਲਾ ਗਿਆ ਘਰਵਾਲੀ ਉਹਨਕੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਬਿਸਤਰੇ ਬੁਸਤਰੇ ਸਾਂਭ ਰਹੀ ਸਾਂਭ ਰਹੀ ਜਿਸ ਵਕਤ ਤੂੰ ਮੈਂ 1.25 ਘੰਟਾ ਉਹਨਕੇ ਘਰ ਬੈਠਾ ਚਾਹੇ ਵਾਏ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਈ ਤੂੰ ਹਮਾਰੀ ਪਗੜੀ ਉਤਰਵਾਏਗਾ ਕਰ ਰਹੇ
मेरी अकेले की नहीं हो रही, आपकी भी साथ में हो रही है। और क्या, और क्या? मेन मेंबर हो घर के। चाय ले गया मैंने। अच्छा लेन गया के मज चोन गया। अच्छा फिर क्या हुआ? अच्छा जिस वक्त ना मैंने उनको पूछा, मैं जाने लगा, मैं बेटे फिर कब आऊंगा। जिस वक्त मैं उठकर चलने लगा तो उसके घर वाली हो गया। उसके घर वाली कहती है पौना घंटा तो हो गया, तो मुझे बोलती है आपने चाय नहीं पीनी। वो बोलती चाय नहीं पीनी। तो मैंने उनको बोला बेटे तुम्हारे घर में गेस्ट आप बनाते हैं चाय। चाय लगा। अच्छा अभी सिद्धू साहब वो दूध की बात याद आ गई। प्रोग्राम करवाइए। आई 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 बहुत कमाल है। भाई चाय भाई किधर रहा मामला, एंड हो गया ना। चाय पियो बाबा जी आराम से। ओ गल सुनो, चाय तू बना ला असी गुरुद्वारे। बाबा जी ये बात कितनी सच है कि जब आपको पद्मश्री मिलने वाला था शायद एक साल पहले मिल जाता तो आपको जो सरकार की तरफ से चिट्ठी आती है पहुंची नहीं थी कि क्या कुछ लेट हो गया, क्या हुआ था वो किस्सा? तो वो सन 1900 मेरा क्या पक्का कौन है 5 की 93 में 1905 की तो ना ना दूसरा पद 2005 कब मिला ही 93 च 93 च 2005 च। अच्छा वो आके चिट्ठी दे घर पाई रही थे साडे सदाने मेरे सदाने पद्मश्री की मुझे नहीं पता वो बला 2004 की बात है वो पड़ी रही चिट्ठी मुझे पता नहीं मैं देखी नहीं कभी मैं टीवी नहीं देखता ना अखबार सुननी ना कुछ करना बस घर में अपना रियाज करना बस अपना काम यही था। तो आपको क्या लगा क्या आई चिट्ठी? वो ये एक चिट्ठी अगली तो साल में फिर आ गई कि आप आते नहीं। आप आते नहीं। एक बच्चा पढ़ा लिखा था कपल जैसा तो वो कहने लगा पापा है आपको बुलाया पिछले साल भी ये पिछले साल की चिट्ठी है तो आप लेने ही नहीं जाते वो पद्मश्री लोग तो देखते हैं भी पद्मश्री मुझे मिले। मैं कहा मुझे पता नहीं क्या है पद्मश्री क्या होता है। उन्होंने वो कहने लगे तो अभी आया अभी तो जाओ। मैं चला गया तो मैंने उनको बोला मैं क्या यार पद्मश्री जो है ये दोनों भाइयों को दो। कहता नहीं आप बड़े हो गुरु हो आपको मिलना। मैं कहने जी मैं तो सा इन्हू नहीं देना तो मैं भी नहीं लेता। वो कहते नहीं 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 आपका बनता है आपको ही देना है। तो वो लड़ो कुछ कहने लगे यार ऐसे करो ले लो नहीं थे और किसी को दे दे के ये ले लो। फिर मैंने वो पद्मश्री लिया। भाई चाय कैसी? ठीक है बॉम्बे की चाय कैसी लग रही है आपको? ठीक है जी वो बात ऐसे है उसकी 6 लड़की और 6 ही लड़के थे। तो बकरे किस टाइम बनाता था फिर? पापा जी ये पहला शो है कि आधे घंटे बाद बोला कपिल। आपकी बातें सुन रहा वो। अच्छा अबे चाय की बात मुझे वो बात आई ना भी अच्छी बनाई चाय अच्छी बनी मुझे वो बात इसलिए याद आई। तो मैंने उनको बोला एक दिन ना वो लटकी थी सारी शादी हो गई तो घर वाली ने चाय उसने बनाया सब्जी बनाई वो मीट मार जब बनाया तो मैंने कहा जी सिंह सब्जी अच्छी नहीं बनी। मैंने उसको बोला अच्छी नहीं बनी। कहता बात सुनो वो भाई बना था मेरा कहता बात सुनो ये अपनी भाभी को बोल दिया ना तूने ये अच्छी नहीं बनी कभी भी नहीं आपको पूछेगी कोई चीज ही किसकी सिफत करो भी बहुत बढ़िया बनाई क्या बात क्या बात। वो मेरे पास भाग भाग के आती थी अभी और ले आऊं और लाऊं कुछ और लाऊं मगर बस बस बस।
भाई हमको पता लग गया चाय कैसी बनी है। चाय तो अच्छी बनाई है, बीच में चीनी नहीं। सच्ची भी है, थोड़ी घट है। इधर आइए दो सेकंड। पापा जी इन्होंने बनाई है चाय। चाय किसने बनाई था? माइक दे रहे उस्ताद लोग आए हैं तो उनको चाय में आपने मीठा क्यों नहीं डाला? आपको क्या लगा था शुगर होगी उनको? उनके साथ जो आया है उन्होंने बोले कि दो इधर शुगर चाहिए और एक कम शक्कर चाहिए। अच्छा पापा जी आपके मैनेजर ने कहा है, योगेश ने। अच्छा उसने कहा, इनकी भी बात को सुना दूं। चल दे मेरे बैठ के, चल दे कोई नहीं। अच्छा जी उन्हें एक लड़का था, उसका नाम रखा था बुद्धू। बुद्धू रखा था उनका नाम। वो कहने लगा सब लोग मुझे बुद्धू कहते हैं, बुद्धू कहते हैं, मैं घर से निकल जाऊंगा, नाम अपना बदलाऊंगा। अच्छा बहुत दूर चला गया, बम्बे तक निकल गया। <laughs>